क्या हुआ, मुंह फुला के क्यों बैठी हो? मैं मर जाऊंगी तो तुम दूसरी शादी कर लोगे? बिल्कुल नहीं। मेरा सारा सामान उसको दे दोगे? क्यों किसी को दूंगा, अपने पास रखूंगा मैं। मेरी सारी ज्वेलरी उसको दे दोगे? नहीं, मेरी सूट साड़ी? सब अपने पास रखूंगा। वाह भाई वाह, मतलब तुम उसे सब नया ला के दोगे? क्या बात है भाई, क्या बात है। मेरे लिए तो एक सूट नहीं लिया जाता तुमसे, और उसे सब नया ला के हमको दोगे? सिर्फ फांसी का सजा है यार, तेरा दिमाग।